वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अभी छत पे हैं, मौसम बहुत कमाल का बन गया है। देखें व्यू चेक करें। नीचे चलते हैं, छोटे मोटे काम हैं वो कर लें। बाल भी कटवाने हैं, देखें कितने खड़े हुए हैं। बाल चाल अब कटवा ही आते हैं, खड़े बहुत ज़्यादा हुए हैं। नहा शहा के रेडी हो चुके हैं। बाल देखें ज़्यादा ही थोड़े बड़े हैं ना, इन्हें भी पता नहीं क्या कर दिया है। अब क्या कहें, अब भूख लगी हुई है, कुछ खाने के लिए ले आते हैं। खाने के लिए लेके आया हूँ मैं नान और बोतल एक, जो अब आप खाते हैं। मज़ा आया। रोटी खाने के बाद चाय पीने का दिल कर रहा था आज। और आपकी भाई की आंखें बहुत ज़्यादा ही ख़राब हो रही हैं और इसके लिए हम ऐनक लगा लेते हैं। चश्मा लगाओ ना सर, क्या नाम है आप? ओए होए ओए ओए। हम इस वाली जोड़ी को अलग करने लगे हैं। एक ये है और एक ये, इन दोनों को अलग कर देते हैं। पिन बहुत ही मुश्किल से मिला ये वाला पिन। I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to pages. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left. भाई बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है बताना। अब इनके लिए खुजी शुजी लगाते हैं। अब इनको सेटमेंट कर दिया है, अब पता नहीं अंडे देते हैं कि नहीं देते। आज के व्लॉग को मैं यहाँ ही ख़त्म करता हूँ। मिलते हैं अब आपको नेक्स्ट व्लॉग में।